हाय फ्रेंड्स, आजकल स्नोरिंग की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा कॉमन हो गई है और अक्सर देखा है कि स्नोरिंग की ये जो प्रॉब्लम होती है वो पेशेंट्स जिन लोगों को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है उनमें होता है। ऐसा माना जाता है कि अगर स्नोरिंग हो रही है तो उस पेशेंट को ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया होगा ही होगा, जो कि सच नहीं है। ये देखा जाता है करीब 25% ऑफ स्नोरर्स ओनली हैव ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। अगर आपका वेट ज़्यादा है, अगर आप ओबीज हैं, अगर आपको रात में सोते समय सांस की तकलीफ़ होती है, बार बार नींद उचटती है, नींद टूटती है, और अगर आपको दिन में ज़्यादा नींद आती है तो आपको ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के लक्षण हो सकते हैं। केवल स्नोरिंग होना ही स्लीप एपनिया का लक्षण नहीं है।